अमित कुमार जी बात कीजिए। हाँ, नमस्कार सर। नमस्कार जी, नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। बताइए आपकी सर, क्या वजह क्या से हुआ? बस सर मेरा तो मतलब शरीर मंदिर हो गया है सर। मतलब 20 साल से मैं परेशान था जुकाम से। और वो बिना दवाई के बस जस्ट एक ही हफ्ते में ठीक हो गया सर। 20 इयर्स की कफ कोल्ड। 20 साल से हाँ, आप 20 परेशान थे? ईयर मैंने सर मतलब एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक सारे ट्रीटमेंट लिए मतलब। और जो बेस्ट डॉक्टर्स थे सिटी के उनसे ट्रीटमेंट लिया मैंने। बट बिना मेडिसिन के सर ये ठीक हो गया। मतलब इट इज जस्ट लाइक अ मिरेकल फॉर मी। अरे जस्ट वाह। इट इज मिरेकल। वाह, बहुत जस्ट अ बढ़िया। मैजिक। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आपने और कर दिखाया मतलब अमित सर, आपने करके दिखाया। यस। बहुत बहुत धन्यवाद सर। और मेरा स्किन में रैशेज वगैरह भी थे, वो भी सब अपने आप ही ठीक हो गए। कोई मेडिसिन नहीं लेना पड़ी, कुछ नहीं। ऑटोमेटिक ठीक हो गया। और मेडिटेशन का बताऊंगा सर। मैं मेडिटेशन पहले से ही कर रहा था, आनापानसती मेडिटेशन। और उससे मेरी आईज में इरिटेशन था करीब 3-4 साल से। मैं काफी डॉक्टर्स को भी दिखाया है, आई ड्रॉप वगैरह डाला। लेकिन केवल मेडिटेशन करने से वो कब आईज मेरी कब ठीक हो गई मुझे पता भी नहीं चला। वाह, तो क्या बात है। मेडिटेशन तो मतलब हर एक को करना चाहिए। बहुत ही फायदेमंद है सर। यस। मतलब एनर्जी इतनी आ जाती है ना सर मेडिटेशन करने के बाद। जिस दिन अगर मेडिटेशन किसी दिन मैं भूल जाऊं, नहीं कर पाऊं किसी वजह से, तो उस दिन थोड़ा लो फील होता है। मतलब अलग ही फीलिंग आ जाती है वो मेडिटेशन करने के बाद। हाँ जी। तो हाँ, बहुत ही बढ़िया रहा सर।